पनौती किसान। साला जब से ये प्रभात के खेत में जुताई के लिए ट्रैक्टर ले गया हूं ना, तब से पूरा ट्रैक्टर खोंगरेज गया है मेरा। साला इंजन का तक के काम आ गया। साला जमीन जुताई पे आ गई यार, लगता है हर्ष को लगाना पड़ेगा फोन। अब कौन फोन कर रहा है? प्रभात। साला ये फिर से फोन कर रहा है। जुताई के लिए तो नहीं बोल रहा है, जुताई के लिए बोला तो खाएगा गाली। हेलो हर्ष ट्रैक्टर तो लेके आ, खेत की जुताई करना था मेरे। अबे क्या तेरी जुताई बार बार बे? साला जब से तेरे खेत में ट्रैक्टर लाता हूँ, साला हर बार ट्रैक्टर बिगड़ता है तेरे खेत में। लाले बे भाई। बैठ साले, दूसरा ट्रैक्टर वाला देख बे। साला ट्रैक्टर ट्रैक्टर ट्रैक्टर, या पूरा बर्बाद हो गया मैं इसके खेत में ले जाकर। साला ट्रैक्टर को 1000-2000 रुपए नहीं लगा सकते और बोलते हैं मैं पनौती।